हेलो दोस्तों, ऑनलाइन इंडिया पीआरजी चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे कफ विकार के बारे में। 25 ग्राम अलसी को कुचलकर 400 ग्राम पानी में उबालें। जब तीसरा हिस्सा पानी रह जाए तो उसे छानकर 12 ग्राम मिश्री मिलाकर रख लें। एक चम्मच काढ़ा एक घंटे के बाद दिन में कई बार पिएं। बहेड़े की छाल का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसे। 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम चाटें। अजवाइन के चूर्ण की फाकी लेने से भी काफी फायदा होता है। तुलसी के पत्ते पीसकर उसे शहद के साथ मिलाकर रोगी को चटाएं। अदरक को छीलकर मटर के दाने के बराबर का टुकड़ा उसे मुंह में रखकर चूसे। मुलहट्ठी और सूखा आंवला दोनों को अलग अलग पीसकर छानकर मिला लें। फिर इससे 1 चम्मच चूर्ण सुबह खाली पेट और शाम को खाएं। कच्चे लहसुन और अदरक का सेवन थोड़ी मात्रा में नियमित रूप से करें। दोस्तों, अगर आपको ऑनलाइन इंडिया पीआरजी के वीडियोस अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।